हे दोस्त, गुड मॉर्निंग। मैं आपका दोस्त और साथी नीतीश साहब। आज है दोस्तों 2 अप्रैल। 2 अप्रैल मतलब कंसिस्टेंसी डे। आज है दोस्तों हमारी कंपनी का कंसिस्टेंसी डे। आज ही जाइए अपना कंसिस्टेंसी पूरा कीजिए। मैं भी जा रहा हूँ अपना कंसिस्टेंसी पूरा करने के लिए। दोस्तों, आप सभी को पता है इस महीने 90 पीवी प्लस की खरीदी पर हमारी कंपनी ने हम लोगों के लिए एक बेहतरीन ऑफ़र रखा है, जिसमें 25 लोगों को शानदार सैमसंग का मोबाइल गिफ्ट देने वाली है। तो दोस्तों, जाइए अपना 100 पीवी का कंसिस्टेंसी कीजिए और ऑटोमेटिकली उस ऑफ़र में क्वालिफाइड होइए। सो थैंक यू दोस्तों। विश यू वेल्थ एंड लेट्स कनेक्ट एंड ग्रो टुगेदर। थैंक यू।